हे गाइस, कैसे हो सारे। आई होप आप सब हमेशा तरह एकदम मस्त होंगे। तो गाइस आप जानते हो मेरा नाम है अनिक, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। तो गाइस मैं आपके सामने एक वीडियो लिया, तो इस वीडियो के अंदर दिखाऊंगा कैसे इस टाइप का एक स्पेशल प्रो मेक कर सकते हो पिक्सार्ट के अंदर। तो गाइस ये प्रो मैं बना पिक्सार्ट और लाइटरूम की हेल्प से, तो बहुत ही टाइम लगा। तो इस वीडियो के अंदर मैं दिखाऊंगा कैसे स्टेप बाय स्टेप इस प्रो में एडिटिंग किया। ओके, तो गाइस मेरे इंस्टाग्राम को अभी तक फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, आप जगह प्लीज इंस्टाग्राम को फॉलो कर लेना। और मेरे इस चैनल को क्रिएशन प्रो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल बटन पर क्लिक कर देना। तो चलो गाइस टाइम वेस्ट ना किए वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस सिंपली एक बैकग्राउंड पिक्सार्ट के अंदर ओपन कर लेना। तो इस बैकग्राउंड का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बुक में दे रखा, आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो। तो सिंपली मेरा एक मॉडल ऐड कर दूंगा। तो ये मेरा फोटो है, तो इसका बैकग्राउंड में कैसे इरेज किया आप जानना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दिया, हाउ टू प्रोफेशनली बैकग्राउंड इरेज। आप आराम से उस वीडियो को जाके देख सकते हो। उस वीडियो के अंदर अच्छे से मैं समझा दिया कैसे बैकग्राउंड इरेज करते हो। ओके, तो सिंपली मैं ठीक ठाक से सेट कर दूंगा। सेट करने के बाद कुछ लेस PNG को ऐड कर दूंगा। तो इसका ब्लेंड को कर दूंगा स्किन और यहाँ से लगा दूंगा, ताकि ऐसा लगेगा हमारे पीछे से हार्ड लाइट हमारा मॉडल के ऊपर आ रहे हैं। ओके, तो सिंपली इस सबको यहाँ से लगा देना। तो स्टेप बाय स्टेप सब कुछ मैं दिखाऊंगा, आप देखते रहो, एंड तक देखते रहो इस वीडियो को। तो सबका भी थोड़ा सा एपोसिटी को कम देना ताकि एकदम ओरिजिनली दिखने लगे। ओके, तो सिंपली इसको भी स्क्रीन कर दो, करने पर इसको ऊपर लगा दो ताकि ऐसा लगे ऊपर से हमारा व्हाइट हार्ड लाइट हमारा मॉडल के ऊपर पड़ रहे हैं। ओके, तो सिंपली ये इसको मैं लगा दूंगा हल्के से बड़ा सा करके। तो इसको कहाँ से लगाना होगा, इसको ब्लेंड को स्क्रीन कर देखो, नीचे लगाने के लिए तो नीचे बहुत अच्छे नहीं होगा, तो नीचे मैं नहीं लगाऊंगा। ऊपर ऊपर तो एक लाइट है पहले से, तो इस हमारा नीचे है, तो इसको मैं डिलीट कर दूंगा। तो सिंपली हो गया, तो सिंपली कर दूंगा डन। डन करने के बाद कुछ PNG में ऐड करूँगा। तो जो कुछ भी मैं यूज़ कर रहा हूँ सबका लिंक मैं एक एक करके डिस्क्रिप्शन बुक में दे रखा, आप डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो मेरे वेबसाइट पर जाओ, डाउनलोड बटन पर क्लिक करो, तो वेबसाइट पे जाके आपका मिल जाएगा। डाउनलोड बटन पर नहीं क्लिक करना होगा। ओके, तो सिंपली इस पैरट PNG को ऐसे लगा दूंगा ताकि ऐसा लगे हमारे हाथ में पैरट बैठा है, हमारा बार्ड बैठा है। तो इसको मैं थोड़ा सा इरेज कर दूंगा। इरेज जाने के बाद इसको थोड़ा सा इरेज करूँगा ताकि ऐसा लगे हमारे हाथ का अपोजिट साइड में हमारा बार्ड का पूँछ है। तो इसको पूँछ कहते हैं ना हिंदी में। तो गाइस आप जानते हो मैं बंगाली हूँ, हिंदी में थोड़ा तो जानता हूँ, कोई मिस्टेक हो जाए तो प्लीज़ क्षमा कीजिए। तो यहाँ से मैं थोड़ा सा हल्के हल्के से इरेज कर दूंगा। तो सिंपली कर दूंगा डन। तो और गैस एक कम करना होगा, इसके एपोसिटी को थोड़ा सा कम होगा ताकि ऐसा लगेगा एकदम ओरिजिनली हमारे बैकग्राउंड के साथ मैच करा है हमारा ये PNG। तो एपोसिटी को नहीं कमा तो एकदम फेक जैसा लगेगा, तो सिंपली एपोसिटी को कमा देना। तो और कुछ PNG में ऐड करूँगा, आप देखते रहो A to Z। तो इस बार्ड PNG को मैं बैकग्राउंड के ऊपर लगा दूंगा, इसको यहाँ से लगा दूंगा ताकि ऐसा लगेगा उड़ के जाने के समय में हमारा मॉडल को घूर के देख रहा है ये बार्ड। ओके, और इस बार्ड को यहाँ से लगा दूंगा। तो दोनों को भी मैं इस एपोसिटी को कमा दूंगा ताकि एकदम ओरिजिनल दिखने लगे। ओके, तो सिंपली यहाँ से लगा दूंगा, छोटा बार्ड है तो इसको एपोसिटी को कमा दे, तो बहुत कमा हो गया। तो सिंपली डन कर देना। डन करने के बाद देखो फिर हमारा फोटो ऑलरेडी बहुत अच्छे से होगा। तो सिंपली हमारा जो ओरिजिनल बैकग्राउंड है तो उसका और एक बार हमारा ऐड करना होगा। तो इसको उल्टा करना होगा, करने के बाद कुछ पार्ट हमारा ऊपर भी होना चाहिए। तो गैस सिंपली मैं ऊपर लगा दूंगा। लगाने के बाद मैं इसका ब्लेंड को स्किन कर तो स्किन नहीं करूँगा, सिंपली नॉर्मली रख दूंगा। रखने के बाद इरेजर में जाऊँगा। तो पहले मैं सेट कर दूंगा कैसा दिखना होगा। तो सिंपली इरेजर में जाऊँगा, जाने के बाद सबको फुल साइज़ और हार्डनेस को फुल करके मैं सबको इरेज कर दूंगा। करने के बाद उसके बाद ब्रश टूल सेलेक्ट कर दूंगा। करने के बाद हार्डनेस को थोड़ा सा कमा के साइज़ को थोड़ा सा बढ़ा के और ऊपर से हल्के से इरेज कर दूंगा। तो जो कुछ हमारा बार्ड के ऊपर पड़ा है तो हमारा इरेज करना होगा, तो बार्ड के ऊपर हमारा नहीं पड़ना चाहिए। तो इस बैकग्राउंड को सिंपली मैं एडजस्ट कर दूँगा, सेट कर दूँगा सिंपली। तो बार्ड के ऊपर नहीं चैन पाना चाहिए, जहाँ जहाँ बार्ड के ऊपर पड़ा है तो उसको इरेज कर दो। तो सिंपली कर दिया डन। डन करने के बाद गाइस देखो हमारा फोटो ऑलरेडी रेडी है, तो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। तो गाइस और एक PNG हमारा ऐड करना बाकी है। तो गाइस इस PNG यहाँ से घुमाना होगा, घुमाने के बाद यहाँ से लगा दूंगा ताकि ऐसा लगेगा नीचे से हमारा कुछ पार्टिकल्स हमारे मॉडल के ऊपर आ रहे हैं, लाइट के साथ पार्टिकल्स आ रहे हैं। ओके, तो सिंपली स्क्रीन करके मैं लगा दिया। तो सिंपली कर दूंगा डन। डन करने के बाद गाइस हमारा पिक्सार्ट के अंदर काम ऑलरेडी खत्म है। तो गाइस ये फोटो सिंपली ड्रॉ के अंदर जाके सेव कर लेना। ओके, तो गाइस और कोई काम नहीं करना होगा, बाकी जो काम है तो उसको हमारा लाइट रूम के अंदर करना होगा। तो इस लाइट रूम के अंदर बहुत ही अच्छी एडिटिंग होने वाला है, तो उसके लिए लाइट रूम का ट्यूटोरियल फुल देखना। तो गाइस ताकि नहीं समझोगे लाइट रूम के अंदर कैसे कलर करेक्शन करते हैं। ओके, तो सिंपली आप देख सकते हो मैं लाइट रूम ओपन कर लिया। तो आपके पास लाइट रूम नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बुक में दो लाइट रूम का लिंक दिया, आप जाके डाउनलोड कर सकते हो, एक प्रीमियम वर्जन और एक नॉर्मल वर्जन, आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो इस लाइट रूम में हीलिंग एंड सिलेक्टिव टूल्स कैसे ऐड करते हो उस भी नहीं जानते तो और एक वीडियो का लिंक दिया, हाउ टू ऐड क्रिएटिव एंड हीलिंग टूल्स, डिस्क्रिप्शन बुक में जाके आप देख सकते हो।
तो सिंपली मैं बाइट में जाऊँगा, इस प्रो को बाइट में ले जाऊँगा, बाइट को थोड़ा सा बढ़ा दूँगा और कंस्ट्रक्ट्स को थोड़ा सा बढ़ा दूँगा। बढ़ने के बाद हल्के से हाईलाइट्स को कमा दूँगा और शेडो को कुछ ज़्यादा बढ़ा दूँगा। बढ़ने के बाद वाइट को थोड़ा सा कमा देना होगा ताकि एकदम ओरिजिनली लगे। तो सिंपली ब्लैक को थोड़ा सा बढ़ा दूँगा। तो ब्लैक को बढ़ाओ तो बहुत अच्छी नहीं होगा, तो थोड़ा सा कमा देना -8 तक। तो देखो गाइस, लाइट देने के पहले किस तरीके से था और लाइट देने के बाद किस तरीके से हुआ। तो और एक स्टेप हमारा कलर में जाना होगा। टेम्परेचर जो आइकन देख रहे हो उसके अंदर जाना होगा। जानने के बाद हमारा टेम्प को थोड़ा सा बढ़ा दूँगा 4 तक और टीन को थोड़ा सा बढ़ा दूँगा 4 तक। बढ़ा देने के बाद हमारा वाइब्रेंस को थोड़ा सा कम देना होगा, तो -7 के आसपास रख देना। ओके, तो सिंपली मिक्स पर जाना। जानने के बाद इस रेड कलर से रेड कलर हमारा शर्ट के थोड़ा कलर है, तो इसका ह्यू को फुल कर देना और इसके सिचुएशन को थोड़ा सा कमा देना। ओके, तो कमाने के बाद सिंपली आपका मर्जी में एडजस्ट कर लेना। तो सिंपली येलो सिलेक्ट कर लेना। करने के बाद येलो का ह्यू को थोड़ा सा माइनस कर देना। येलो कलर हमारा हेड की कैप की कलर है, तो इसका लुमिनेंस को थोड़ा सा बढ़ा दो तो एकदम अच्छी लगे। और ये ब्लू, तो गाइस ये ब्लू हमारे ऊपर जो बार्ड दिख रहा हो, ब्लू कलर जो बार्ड, तो उसका कलर है। तो कैसे आपका मर्जी में रख देना, कैसा आपके पास अच्छा लगे। ओके, तो इसको सिचुएशन को एकदम 0 कर देना। इस कलर हमारा पूरे के ऊपर नहीं चाहिए। ओके, तो सिंपली और एक कलर है, तो इसको भी मैं 0 कर दूंगा सिचुएशन को। ये कलर भी हमारा फोटो के ऊपर नहीं चाहिए। तो ये कलर हमारा शर्ट की मेन कलर है। तो कैसे आपका मर्जी में आप रख देना, आपका पास कौन सा कलर अच्छा लगता है, डीप कलर या कि लाइट कलर, तो आप रख देना। ओके, तो सिंपली मैं इसको सिचुएशन को, इस कलर को सिचुएशन को थोड़ा कमा दूँगा, तो बढ़ा दूँगा। तो आपका मर्जी में रख देना, मेरा मर्जी में रख दिया। तो सिंपली मैं ऑरेंज कलर चूज़ कर लूँगा। ऑरेंज कलर हमारा फेस की कलर है, मॉडल का फेस कलर होते हैं, आप जानते हो। तो और इसका सिचुएशन को थोड़ा सा कमा दो तो हमारा मॉडल का फेस के ऊपर जो रेड हिस्सा है, एक्स्ट्रा जो हिस्सा है, तो उस डिलीट हो जाएगा। तो क्या देखिए वो बिफोर कैसे था और कलर देने के बाद कैसे हुआ। तो ऐसे बहुत ही अच्छा लग रहा है मेरे पास। आपके पास क्या लग रहा है कमेंट में बता दो। तो सिंपली और एक स्टेप में जाना होगा हमारा। तो ये हमारा इफेक्ट में जाना होगा। जानने के बाद हमारा क्लैरिटी को थोड़ा सा बढ़ा देना होगा, 31 के आसपास रख देना। तो गैस बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा, बहुत ज़्यादा नहीं, सिंपली 13 तक रख देना और डैश को थोड़ा सा बढ़ा देना। बढ़ने के बाद बिगनर को थोड़ा सा कमा देना होगा ताकि हमारा पूरा का आसपास ब्लैक हो जाए। ओके, तो इस बहुत ही बिगनर पे क्या होता है आप सब लोग तो जानते ही हो। तो टेक्सचर को थोड़ा सा बढ़ा देना, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ाना, एकदम थोड़ा सा बढ़ा देना। बस बहुत टेक्सचर को कमाओ तो कैसा होगा, तो टेक्सचर को कमाओ तो हमारा पूरे के ऊपर स्मूथनेस लुक आ जाएगा और बढ़ाओ तो हमारा पूरे के ऊपर हार्डनेस लुक आ जाएगा। तो सिंपली ऑरेंज कलर में जाऊँगा। जाने के बाद इसका सिचुएशन को और भी कमा दूँगा और येलो को भी थोड़ा सा कमा दूँगा ताकि एकदम अच्छा लगे। तो ऑरेंज कलर को थोड़ा सा एडजस्ट कर लूँगा। तो बस डन कर दूँगा। डन करने के बाद देखो गाइस बिफोर कैसे था और लाइट रूम के अंदर एडिट करने के बाद कैसे, तो बहुत ही एचडी लुक आ गया हमारा फोटो के ऊपर। तो और भी आएगा, तो गाइस बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो सिंपली मैं फिर भी बाइट में जाऊँगा। जाने के बाद शेडो को कुछ ज़्यादा ही बदलूँगा। तो इस फोटो का हमारा फोटो के ऊपर शेडो कुछ ज़्यादा ही चाहिए। ओके, तो गाइस बहुत ही अच्छे लगे। तो सिंपली मैं और एक स्टेप में जाऊँगा। ये हमारा लास्ट स्टेप है। तो गाइस सिंपली जाऊँगा डिटेल्स में। जाने के बाद शार्पनिंग को बढ़ा दूँगा और नॉइस सिचुएशन को बढ़ा दूँगा, कलर नॉइस को बढ़ा दूँगा ताकि हमारे पूरे के ऊपर जो सा नॉइस था सब एकदम रिमूव होगा जाएगा। तो गाइस देखो ऑलरेडी हो गया बिफोर कैसे था और लाइट रूम के अंदर एडिट करने के बाद कैसे हुआ। तो गाइस बहुत ही अच्छा लगेगा। ये फोटो आप कभी भी वेबसाइट पे डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइस शर्ट का कलर को कुछ एडजस्ट करना चाहता हो तो आपका शर्ट का कलर कौन सा है तो उसको जाके आप एडजस्ट कर लेना। ओके, तो मेरा शर्ट को मैं सिलेक्ट कर लिया और सिचुएशन को थोड़ा सा कमा दिया। तो गाइस देखो बिफोर कैसे तो लाइट रूम के अंदर एडिट करने में कैसे हो। तो गाइस मेरा उम्मीद है ये वीडियो आपका अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बेल बटन पर क्लिक कर देना। और प्लीज़ गाइस कमेंट में बता दो अगली वीडियो आपका लिए कैसा बनाऊंगा। ओके, तो बाय।